हम सब ने कभी न कभी बिना वजह उंगली बजाते हैं, लेकिन ये टिक की आवाज आती कहाँ से है? कुछ लोग तो पढ़ते पढ़ते या बैठे बैठे दिन में कई बार उंगलियां बजा देते हैं। असल में ज्वाइंट के अंदर स्वाइनोविल फ्लूइड नाम का एक लिक्विड होता है जिसमें गैस खुली रहती है। जैसे ही तुम उंगली की तेजी से खींचते हो, ज्वाइंट का प्रेशर अचानक कम हो जाता है। इससे गैस बबल बनती है और उसी समय टिक की आवाज सुनाई देती है। मतलब इतने सालों से तुम हड्डी नहीं बजा रहे थे, बल्कि गैस बबल की आवाज सुनकर खुश हो रहे थे।